जख्म हो जाती है, कहीं पे लग जाती है तो आप DCR इंजेक्शन भी लगा सकते हैं। अगर आपको इंफॉर्मेशन चाहिए तो मैंने स्क्रीन पर नंबर दिया, उस पर आप कॉल कर सकते हैं। आपको पूरा के बारे में पूरा चर्चा करूँगा। तो दोस्तों ये मेरा वीडियो आपको कैसा लगा, आप कमेंट बॉक्स में मैसेज करिए। कमेंट बॉक्स में मैसेज करिए। सही बता बोलो मैं भैया, बताइए मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा। मेरी वीडियो आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और भी मेरे नई वीडियो आपको देखने को मिलेंगे, तो प्लीज़ भैया मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। थैंक यू, धन्यवाद। अब मैंने एक वहाँ से रेवाड़ी निकल जाए यार, तो इसलिए बाद में करा। अब रब तो डर जा ना मोड़ी बेटा। और एक ही हाथ फोटो अंदर अंतर मार सुधा ले खोबड़ा नगर बाद जिते खोबड़ा नगर है जिते चलो हम लूंग नहीं दे जो नहीं दे हमारा काम बोलो आज ऊपर बेच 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 कर दिया आज ऊपर।